समझ कर चांद जिसको आसमान दिल में रखा है, तेरे महबूब की टूटी हुई चूड़ी। नहीं मतलब है क्या ये, है क्या यार, ये समझ नहीं आ रहा। हम पबजी खेल रहे हैं या पबजी वाले हमारे साथ खेल रहे हैं। जोन से बस 200 मीटर दूर हूँ और साला नहीं उतरने दे रहा है, नहीं बैठने दे रहा है। घुसा दिया इस बाइक में हमें। समझ नहीं आ रहा भयंकर कि बाइक चला रहा हो या एरोप्लेन। और अगर एरोप्लेन चला भी रहा हो तो आकाश नगरी में चलाने देते ना, ये पाताल नगरी में बैठा दिया हमको। 1 2 3 माइकल सन, अरे रुक जा के नागमणि लेके जा। मैं कौन था यू, मैं क्या था यू, गया कहाँ? बेलीची नागिन निकाली, मुन्ना बटोड़ा लगला। बेलीची नागिन निकाली, मुन्ना बटोड़ा। A few moments later. पप्पा, पप्पा जी बोल, पप्पा जी। जी पापा। आगे नहीं पीछू जी लगा, पीछू। जी पापा जी। जितना बोला उतना ही बोल। चुप क्यों है, मुंह में जबान नहीं है क्या? है ना पापा जी। है जबान लड़ाता है। सॉरी पापा जी। पहले गलती करता बाद में सॉरी बोलता है। अगली बार पहले सॉरी बोलूंगा पापा जी। मतलब बाद में गलती करेगा। अरे बाबू लोगो, सब लोगो, हलदार साहब, सुबदार साहब, लेफ्टिनेंट साहब, कैप्टन साहब, सतड़ पतड़ परमेश्वर महाराज लस डोने का बीच मेरे महबूबा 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 महबूबा। जब देखा हूँ करते रहता। इंग्लिश माँ बोले अंकल, ने गुजराती माँ बोले काका। दीकरियों वाળાનો જમાનો આયો, દીકરાના બાપ પડી ગયા વાંકા। ભલા મોરી રામા, ભલા તારી રામા, ભલા મોરી રામા, ભલા તારી રામા, ભલા મોરી રામા, ભલા તારી રામા, ભલા મોરી રામા, ભલા તારી રામા।